अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यमी और टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे चिकन ब्रेड और बन, वो भी बहुत आसान तरीके से। और यहाँ पर हमने मैदा ले लिया था और उसमें हम ऐड करेंगे नमक, खमीर, दूध और चीनी ऐड कर देंगे। और साथ ही हम इसमें ऑयल भी ऐड कर देंगे और साथ ही इसमें अंडे ऐड कर देंगे। आपने ये रूम टेम्परेचर पे लेने हैं और फिर इसको हाथ की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर नीम गर्म पानी से इस आटे को आपने गूँध लेना है। एक सॉफ्ट सी डो बना लेनी है और अगर स्टिकी स्टिकी लगे तो परेशान नहीं होना, मज़ीद इसको गूंदते रहना है। तो इसको हमने गूंद लिया है, इसको 5 मिनट के लिए रेस्ट देंगे और उसके बाद हम इसमें से एक पेड़ा निकालेंगे और अपनी ब्रेड तैयार करेंगे। इसके साथ ही गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके आसान रेसिपीज़ के साथ। अब उस पेड़े को इस तरह रोटी की तरह आपने बेल लेना है, लेकिन गोल नहीं, इस तरह लंबाई में बेलना है। और जब बेल लें तो आपने किसी चीज़ से साइज़ करके इस तरह कट लगा लेने हैं। मुझसे 19-20 हो गया था, लेकिन आगे चल के मैं इससे भी आसान तरीका आपको बताऊंगी। आपने वीडियो को पूरा देखना है ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आ सके। और इस तरह आपने सारे कट लगा लेने हैं और ये जो मैंने इसकी स्टफ़िंग बनाई थी वो इसमें हम फिल कर देंगे। इसकी स्टफ़िंग की रेसिपी मैं आई बटन में भी दे दूँगी और एंड में भी, स्क्रीन के एंड पर भी लगा दूँगी, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। तो इस तरह हमने इसको क्लोज़ कर लिया था और फिर इस तरह रख देंगे इसको। ये जो अब मैं आपको तरीका बताऊँगी बहुत ही आसान है। आपने सीधे सीधे इस तरह कट लगाने हैं, उसके बाद इस तरह इसमें स्टफ़िंग रखेंगे और साइडों से इसको इस तरह बंद कर देंगे और फिर इसको गोल गोल घुमा के, बिल्कुल आसान और ये ईज़ी तरीका है। ये बच्चे बड़े सभी बहुत शौक़ से खाते हैं। तो इस तरह आपने थोड़ा इसको सेट कर लेना है और फिर हम इस तरह जो सारी हमारी ब्रेड है वो तैयार कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें मायोनीज़, केचप वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है आपको किस तरह का खाना पसंद है। आप जो चाहे इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसको भी हम क्लोज़ करेंगे। इस पैन में भी हमने बटर पेपर लगा के ऊपर से ऑयल से ग्रीस कर दिया था। ये ब्रेड भी हम उसमें रख देंगे और 1 घंटे के लिए ढक के इसको रेस्ट देंगे ताकि ये राइज़ हो जाए। ये देखें गाइस, मैं एक और डिज़ाइन बना रही हूँ। तो आपने भी इस तरह कट लगा लेने हैं, स्टफ़िंग रखनी है और इसी तरह अपनी मर्ज़ी से डिज़ाइन बनाते जाना है, फ़ोल्डिंग करते जाना है। तो आप अपनी मर्ज़ी से, अपनी चॉइस से आप डिज़ाइन कर सकते हैं। साथ ही हमने गोल गोल पेड़े तैयार कर लिए हैं जिसके हम बन बनाएंगे। तो इसको भी हम इस तरह बटर पेपर लगा के ऊपर ऑयलिंग करके 1 घंटे के लिए ढक कर रख देंगे ताकि अच्छे से ये फूल जाए। ये भी देखिए अच्छे से ये ऑलमोस्ट जो है ये राइज़ हो चुकी हैं हमारी ब्रेड। इसको हम एग वॉश कर लेंगे। अंडे को इस तरह अच्छे से आपने लगा देना है और पतीला प्री हीट होने के लिए रख दिया था। अब इसमें रखेंगे 12 से 15 मिनट। तो ये देखिए मज़ेदार सी ब्रेड बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको निकालेंगे। इसी तरह हम ये सारी ब्रेड और बन तैयार कर लेंगे। ये ब्रेड के साथ जो आपको बन नज़र आ रहे हैं, इसमें मैंने थोड़ी सी स्टफ़िंग रख के गोल गोल पेड़े बना लिए थे। ये देखें गाइस, जो हमने सादा बन बनाए थे वो भी ऑलमोस्ट जो है राइज़ हो चुके हैं। हम इसको भी एग वॉश कर लेंगे। आपने अच्छे से इस पे एग लगा देना है और उसके बाद हमने जो ब्रेड थी पहले से ऑलरेडी पतीले में रखी हुई थी उसको निकालेंगे और ये बन रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए या 10 से 12 मिनट के लिए। ये बेक हो जाएंगे अच्छे से। तो यहाँ ये वाली ब्रेड भी हमारी तैयार हो गई हैं, इनको भी निकाल लेंगे। तो हमारी जो है टोटली जो ब्रेड थी वो बनकर तैयार हो गई है। बन हमारे अभी बन रहे हैं तो इसको हम चेक करेंगे, खाएंगे, टेस्ट करेंगे कि ये कैसी बनी है, ये कैसी लग रही हैं। तो ये देखें, जो मैंने आपको बताया था कि इस बन के अंदर मैंने थोड़ी सी स्टफ़िंग रखी थी, तो ये रहा वो बन। तो अब हम ब्रेड को देखते हैं कि ब्रेड हमारी कैसी बनी है और ये टेस्ट में कैसी है। और दिखने में तो बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है। तो मैं खा के बताती हूँ कि कैसी बनी है ये। वाओ, वेरी यमी, वेरी डिलीशियस। ऐसी ब्रेड कि आप घर पर बनाएं और मज़े करें। बहुत ही यमी और टेस्टी बनी है और आप भी इस रेसिपी को बनाया करें। हम लोग बनाते रहते हैं, मेरे घर वालों को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट हमारे जो बन थे वो भी बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसको भी निकाल लेते हैं और मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कितने सॉफ्ट
और कितने ज़बरदस्त बने हैं। आप ये सारी चीज़ें घर पर बनाया करें, आपको पता होता है कि आपने कौन सा ऑयल यूज़ किया है, कौन सा मटेरियल यूज़ किया है, बिल्कुल पाक शफ़ाफ़ धुले हुए हाथों से आपने बनाया है, कोई इसमें जरासीम नहीं होता। तो इसी तरह घर में बनाया करें, बच्चों को खिलाया करें। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं, कितने ज़बरदस्त बने हैं, अंदर तक ये पके हुए हैं, इतने ज़बरदस्त और यमी बनते हैं। मैं ये बनाती रहती हूँ, आप भी बनाया करें, सबको खिलाया करें। सो गाइज़, इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड आल्सो क्लिक द बेल आइकन फॉर मोर वीडियोज़। बाय गाइज़।